जाडौल में बजरी माफियाओं का खेल, सायरन वाली जीप का वीडियो वायरल। आज मंगलवार करीबन दोपहर 2 बजे मिली जानकारी के अनुसार उदयपुर के जाडौल में बजरी के ट्रैक्टर के पीछे दौड़ रही सायरन वाली जीप का वीडियो वायरल हुआ है। वीडियो जाडौल की खाकड़ नदी का बताया जा रहा है। पुलिस और माइनिंग विभाग के पास इस मामले में कोई कार्रवाई की जानकारी नहीं है। अवैध बजरी खनन के खिलाफ प्रशासन को कड़ी कार्रवाई करनी चाहिए।